इस बार नया ख्याल आया हुआ है सबका, लेकिन मेरा जो किसी के साथ बीता हुआ है जो आखिरी दिन, तो वो शायद यादगार रहेगा जिंदगी भर। तो उसी पर मैंने लिखा था कि वक्त गुजरा कई साल गए, वक्त गुजरा कई साल गए, इस साल सा कोई साल न मिला। वक्त गुजरा कई साल गए, इस साल सा कोई साल न मिला। वक्त गुजरा कई साल गए, इस साल सा कोई साल न मिला। जिंदगी के नाम पर बची थी तो चंद सांसें, जीवन तो मुझे तुझसे मिलने के बाद मिला। एक मैंने लिखी है कि सब लोग लड़कों से, मतलब जो लड़कियां होती हैं लड़कों से उम्मीद बहुत कुछ करती हैं, लेकिन जो लड़के होते हैं वो लड़कियों से, मैं सुनाना नहीं चाहता था, अभी ये पूरी नहीं हुई है मेरी कविता, लेकिन फिर भी चार पंक्तियां मैं सुनाना चाहूंगा उसकी, कि मैं तुम्हें तुम्हारे अशकों का मोल बताऊंगा, मैं तुम्हें तुम्हारे अशकों का मोल बताऊंगा, तुम्हारे हर दुख हर दर्द को तुमसे पहले समझ जाऊंगा। मैं तुम्हें तुम्हारे अशकों का मोल बताऊंगा, तुम्हारे हर दुख हर दर्द को तुमसे पहले समझ जाऊंगा। बन जाऊंगा मैं तुम्हारे मुस्कुराने की वजह, मैं हर कदम पर तेरा साथ निभाऊंगा। बन जाऊंगा मैं कृष्ण सा तुम्हारे खातिर, पर बोलो क्या तुम राधा बन पाओगी। बोलो क्या तुम राधा बन पाओगी। जिससे मुझे मोहब्बत है उसको भी ये पता नहीं कि मुझे उससे कितनी मोहब्बत है, अभी तक मैं भी नहीं जानता हूँ मुझे उससे कितनी मोहब्बत है। तो चार पंक्तियों में बताना चाहूंगा कि उसकी हर तस्वीर को चुरा लेता हूँ, उसकी हर तस्वीर को चुरा लेता हूँ, उसे देखते ही नजरों में उतार लेता हूँ। उसकी हर तस्वीर को चुरा लेता हूँ, उसे देखते ही नजरों में उतार लेता हूँ। उसे देखते ही, उसकी हर तस्वीर को चुरा लेता हूँ, उसे देखते ही नजरों में उतार लेता हूँ। बस यूं समझो कि कितनी मोहब्बत है मुझे, बस यूं समझो कि कितनी मोहब्बत है मुझे, अपने शब्दों से हर बार उसकी तस्वीर बना देता हूँ। और होता यह है कि हर लड़के की जिंदगी में कभी बुरा टाइम आता है और वो फैमिली के साथ साथ किसी एक शख्स का साथ जरूर चाहता है, ठीक है। तो उसी पर मैंने लिखा था कि थामो जो तुम हाथ मिला, थामो जो तुम हाथ मिला, सारी दुनिया से जीत जाऊंगा। थामो जो तुम हाथ मिला, सारी दुनिया से जीत जाऊंगा, अपनी बिखरी किस्मत को फिर से मैं संवार ले जाऊंगा। थामो जो तुम हाथ मिला, मैं सारी दुनिया से जीत जाऊंगा, अपनी बिखरी किस्मत को फिर से संवार ले जाऊंगा। बन जाऊंगा चमकता सितारा आसमां में कोई, बन जाऊंगा चमकता सितारा आसमां में कोई, अपनी अधूरी कहानी को भी पूरा कर जाऊंगा। मोहब्बत एक तरफा है लेकिन उस पर फिर भी मैंने लिखा हुआ है कि हर एक लड़का चाहता है कि हमें जो पसंद है वो किसी और के पास ना चली जाए, तो वो डर, वो खौफ है। एक तरफा मोहब्बत करियर पर आती है। तो उसी में लगा हूँ। मैं नहीं चाहता कि कल को तू किसी और की हो जाए, मैं नहीं चाहता कि कल को तू किसी और की हो जाए, कोई छीन कर मुझे तुझको अपने संग ले जाए। मैं नहीं चाहता कि कल को तू किसी और की हो जाए, कोई छीन कर तुझको मुझसे ले जाए। माना अभी मोहब्बत सिर्फ मुझको है तुमसे, माना अभी मोहब्बत मुझको है सिर्फ तुमसे, पर मैं नहीं चाहता कि मेरी मोहब्बत भी एक तरफा हो जाए। और एक चीज लिखी थी, वो मुझे, मैं शायरी लिखता तो नहीं लेकिन उसके याद में लिख देता हूँ, तो ये नज़्म बोलेंगे शायरी बोलेंगे मुझे नहीं पता, चार लाइनें हैं कि इश्क लतीफा दिल ही जाने, मन की पीर मन ही जाने, इश्क लतीफा दिल ही जाने, अखियों से बहे नीर पर लब तो बस हंसना जाने। महफिल में ना रहना चाहे, मन तो बस तन्हाई जाने, ना चाहे साथ किसी का ये, बस ये तन्हा चलना जाने, मन की पीर मन ही जाने। एक लाश है
और उसके साथ मैं अलविदा कहूँगा। एक आस थी तुम आओगी जरूर। नॉर्मली होता है कि हम लोग रिश्ता बना लेते, कोई भी रिश्ता हो, दोस्ती का हो, मोहब्बत का हो, कोई भी रिश्ता हम लोग बना लेते हैं फिर एकदम से छोड़ के चलाते हैं। तो विकास दिव्य कीर्ति सर को सब लोग जानते होंगे यहाँ पे, तो उनकी एक रील बहुत वायरल हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि सब कुछ करना जिंदगी में, किसी के विश्वास के साथ मत खेलना। लेकिन बहुत लोग हैं यहाँ पर, आई थिंक सब लोग होंगे जिनकी जिंदगी से कोई ना कोई गया होगा, कोई खेल गया। तो उसी पर मैंने लिखा था, एक आस थी तुम आओगी जरूर, एक आस थी तुम आओगी जरूर, एक दफा ही सही आवाज लगाओगी जरूर। एक आस थी तुम आओगी जरूर, एक दफा ही सही आवाज लगाओगी जरूर। जो रिश्ता बनाया था तुमने अपनी शौक के खाते, जो रिश्ता तुमने बनाया था अपनी शौक के खाते, उस रिश्ते को तामन के तुम निभाओगी जरूर। बस अब चलता हूँ, लेकिन फिर भी होता है कि जो हमें जिस हम चाहते हैं मेरी जिंदगी में हो ना हो, तब भी हम उससे एक लाइन कहते हैं कि तू खुश रहे यूं ही, तू खुश रहे यूं ही, तो मैं सारी तनहा गुजार दूंगा। थैंक यू।